आजकल की फास्ट लाइफ में ना हम लोग छोटी-छोटी बातों के लिए मेडिसिन्स पर डिपेंड हो गए हैं। दादी-नानी के असरदार नुस्खे तो हम सभी भूल गए हैं। तो आज हम एक दादी-नानी के नुस्खे की बात करेंगे जो कि बहुत पुराना है और बहुत कॉमन भी है। अगर आपके घर में छोटा-सा बच्चा है जो सर्दी, खाँसी, जुकाम से परेशान है, तो आपको कुछ नहीं बस एक सरसों का तेल लीजिए। सरसों के तेल में 4 से 5 कलियाँ लहसुन की डालिए और थोड़ा-सा अजवाइन लेकर गरम कर लीजिए। और जब इसको ठंडा हो जाए तो इसको इस प्रकार से एक शीशी में करके रख लीजिए और छोटे बच्चों के हाथ के हथेलियों पे और पैर के तलवों पे दिन में 2 से 3 बार मालिश करिए। आप चाहें तो इस पूरे शरीर पर भी इसकी मालिश कर सकते हैं और असरदार रिजल्ट्स आपके सामने होंगे।